अरे मम्मी, मैं ट्रैक्टर चलाकर गन्ने लागने जा रही हूँ। तुम तोड़ते जाओ और ट्रैक्टर में नापते जाओ। ठीक है बेटा, आराम आराम चलाना गाड़ी, तुम्हारी पलटे ना ट्रैक्टर। अरे मम्मी, ये बकरी कहाँ थी? इस जाल में फंस गए हम तो। मछली पकड़ने आए थे, तभी मछली नहीं आई, बकरी आ गई। अरे मम्मी, अरे हाँ बेटा, ये बकरी आ गई। अरे मम्मी, आग लग गई है। तो ये आपको बताओ, नहीं तो ये गाय माता जल जाएंगी। अरे हाँ बेटा, मैं तो पानी से बुझा रही हूँ, आप तो बहुत जल रही है। ठीक है मम्मी। अरे मम्मी, आज ये मुर्गी के फार्म में भी लग गई आग। कल वहां गाय में लगी थी, आज ये मुर्गी में लग गई आग। क्या करें, रोज रोज कोई नुकसान होता ही रहता है। तो वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वीडियो को लाइक कर देना।